2026 बस 1 महीने दूर है और सोचो 2020 को 5 साल हो गए। इन 5 सालों के बीच सब कुछ बदल गया। ना अचानक बदला, ना किसी शोर के साथ, बस धीरे धीरे चुपके से हमने वो लोग खो दिए जिनके बारे में सोचा था कि हमेशा साथ रहेंगे। कुछ चीजें छोड़नी पड़ी जिसे कभी खोना नहीं चाहा था। कुछ सवाल अब भी जवाब नहीं मांगते, बस दिल के किसी कोने में खामोश पड़े रहते हैं। वक्त ने कभी नहीं पूछा कि हम ठीक हैं या नहीं, वो बस चलता रहा और हम मजबूर थे उसके साथ चलने के लिए। कुछ लम्हे हमें तोड़ गए, कुछ ने हमें दोबारा बना दिया, पर हर एक लम्हे ने हमें बदल दिया।